हेलो, कैसे हैं आप लोग। तो दोस्तों अर्ली मॉर्निंग का टाइम है और मैं आ चुका हूँ माया रिजॉर्ट और गेस्ट हमारे पीछे खड़े हैं। और आज हमारी जो जर्नी है वो है फाटो जोन की। तो हम लोग जा रहे हैं मॉर्निंग जंगल सफारी के लिए। गाड़ी आ गई, ठीक है। राजा एक काम कर लो, देखना यहीं से बैक करके बैठाओ तो बैग तो हो ही जाएगी। आ जाइए, आइए। बैठिए। हाँ, जिसको ये बन रही है ना, देखो। हाँ हाँ, चलिए चलिए चलिए, बैठिए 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 बैठिए। हाँ हाँ, एक जन। तो ये हो गया हमारे। हाँ बैठिए सर, चलिए। इधर देखो सब लोग इधर देखो, हेलो बोल दो। तो हम लोग निकल रहे हैं जंगल सफारी पे दोस्तों। तो देखते हैं आज क्या वाइल्ड लाइफ देखने को मिलती है। भगवान की जय। तब हम इतना शांत होकर आ रहे हैं, इसी वजह से आ रहे हैं। किसी को आवाज़ नहीं देनी है, बस देखिए, फोटो खींचिए, वीडियो बनाइए। आप दूसरी गाड़ी से भी अपना एंजॉय करिए, दूसरी गाड़ी को छोड़िए। अपनी दूसरी गाड़ी से भी नहीं बोलेंगे। तो दोस्तों टाइगर इस साइड को आया है। इधर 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 देखो, उधर भी फोटो खींच रहा हूँ, फोटो। ओके। दोस्तों टाइगर रोड चल के गया है। देखिए टाइगर के पगमार, देखिए रोड चला है और बच्चे भी साथ में हैं इसके। ये देखिए बच्चों के पैरों के निशान, देखो बच्चे, फीमेल है ये, बच्चे भी हैं, जब भी तो इसीलिए छुप गई आ रही है भाई। ये इस एरिया में दिखेगी, इसका तो वेट करना पड़ेगा यार। वेट करते हैं। देखो बच्चे लेके चली भी आ रही है, ये बेटी है कहीं है, बच्चे भी साथ में हैं, देख रहे हैं ना, हैं बच्चे भी साथ में हैं। अपने टाइगर पगमार्क देखे, उसमें कब्स के भी पगमार्क हैं, तो कब्स भी साथ में हैं टाइग्रेस के। ये फीमेल है जो इधर गई है, लेकिन कहीं दाएं बाएं हो गई, फाइल लाइन में चली गई वो। तो देखते हैं, अभी अलार्म कॉल तो है नहीं, अलार्म कॉल होती तो पता चल जाता कि टाइगर कहाँ है। बाकी किसी नाले उले में बैठ सकती है। और इस साइड को गई है तो ये यहाँ से सोकड़ को घूम सकती है। ये
ये सोयाकड़ को घूम सकती है, क्योंकि इधर तो नहीं जाएगी, इधर गेट की तरफ को। अब देखते हैं सोयाकड़ का सर जा मारते हैं क्या? हाँ, सोयाकड़ चलते हैं, ऐसे राउंड मार के आते हैं, सोयाकड़ सर्कल मार के आएंगे। सोयाकड़ का राउंड मारेंगे, फिर दोबारा आ जाएंगे इसी रास्ते पर, इधर से है नहीं, एक राउंड ऐसे निकलते हैं। टाइगर है यहीं वो, दाएं बाएं हो गए क्या पता, अंदर दाएं बाएं हो गए, चली गई निकल गई हो है नहीं, मिलने के चांस है इसको सोयाकड़ में। बस पहले बैठ के गया है, देखिए यहाँ बैठा रेस्ट किया, फिर पीछे चला गया, देखिए बच्चे भी बैठे थे, सबके बैठने की जगह। तो फ्रेश मोमेंट है। इसी टाइगर को कैसे इसी टाइगर को ट्रैक किया जाए तो ये टाइगर मिलने के चांस है भाई। ये जो तो पीछे को गया है भालू, और टाइगर कब्ज के साथ इधर को गया है आगे को। हाँ, तो हम टाइगर को देखते हैं कहाँ चांस लगता है इसका। ये फीमेल चली हुई बच्चे लेके, अब वो हाँ तो आगे से उधर से ही आई है। गया उधर को, टाइगर गया इधर को। वहाँ से जहाँ हमने फर्स्ट पगमार्क देखे ना, वहाँ से उसके टाइगर के वापसी के पगमार्क फाइल लाइन में को नहीं है, तो इसका मतलब वो वापसी नहीं आई, वो इधर गई इस फाइल लाइन में। जाएंगे भाई सोयाकड़ वाले रास्ते से, क्योंकि उधर पे मिलने के चांस हैं। इधर वापसी आने का नहीं है ना, जो इस फाइल लाइन में चल जाती है। देखे ना हमने, वहीं वेट करना वहीं बन रहा था, लेकिन हम इतना वेट कर नहीं सकते क्योंकि पूरी सफारी भी वहीं ख़त्म हो सकती है। तो दिखे ना दिखे कुछ कह नहीं सकते, तो इसलिए गेस्ट इतनी दूर से आए, पूरी सफारी वहीं ख़त्म हो जाएगी। पेशेंस वो तो होता है फोटोग्राफर के लिए, वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर होते तो वहाँ से हम मिलते नहीं, वहीं खड़े रहते कहीं से, जब तक कॉल नहीं आती ना, जब तक हम कहीं को नहीं जाते, जब तक अलार्म कॉल नहीं मिलती। इसी वजह से हम इधर घूमना है। गेस्ट भी घूम लेंगे, क्या पता मेल टाइगर मिल जाएगा। टस्का रही है, ठीक है, बोलना नहीं साइलेंट रहो। नहीं आएगा, गाड़ी में नहीं आएगा। बनाओ, शुरू कर दी मैंने, बनाओ, चल रहा है। सीधे में बना रहा हूँ। हाँ बना लो, ना सीधे में नहीं, काट के द्वारा बनाओ, फिर कोई बात नहीं, काट लेना। क्या वीडियो चल रही है, चालू है, चल रही है। सेकंड है चल रही। हाँ, सब कुछ चल रहा है। ठीक है, बना लो। अपनी दूसरी गाड़ी कहाँ है? पीछे। ओह यार, उसका आगे बुलाओ यार।
कॉल करूँ? ना कॉल नहीं करो, देखता रहो वीडियो बनाओ। ये आएगा, हेड ऑन आएगा, अभी निकल जाओ यहाँ से बाहर, हेड ऑन आएगा, हेड ऑन आएगा, हेड ऑन अभी आएगा, हेड ऑन ये चलता है। तो दोस्तों अभी हमने एशियन एलिफेंट देखा और टस्कर देखा मेल, और काफ़ी अच्छी साइटिंग रही एलिफेंट की। ये एरिया है 100 एकड़ वाला, और वो टाइगर्स भी, जो टाइग्रेस है वो अपने कब्ज के बच्चे को लेके इसी साइड में आई है। तो अभी आपने क्या देखा? एलिफेंट। टस्कर एलिफेंट था वो मेल, जिसके लंबे टस्क निकले हुए थे। तो अभी आपने मेल टस्कर देखा। वैसे छोटे छोटे पेड़ होते हैं, उसके अंदर थोड़ी ना दिखते हैं। और आगे की तरफ हम चलते हुए देखो टाइगर किलो मार्किंग बनाता ना अपने नाखूनों से, ये निशान लगाता, पेड़ों पे किलो मार्क करता, टेरिटरी मार्क इसे ही बोलते हैं। देखो ये पेड़ों पे लगा हुआ है ना निशान, ऊपर वाला पंजा बहुत ऊपर मार रखा, एक टाइगर का एरिया है। टस्कर है ना, वो बच्चे हैं, हाँ दोनों बच्चे हैं वो नहीं है, दो थे वो। हाँ बच्चे हैं वो, हाँ एडल्ट नहीं है अभी, जब तो गाड़ी के पीछे नहीं आए, डर रहे थे वो। एडल्ट होता ना तो दौड़ा देता। हाँ इधर से चल यार। ठीक है, ओनली इधर वॉशरूम है। 5 मिनट का ब्रेक रहेगा, वॉशरूम जाएंगे और सीधा गाड़ी में आएंगे। हाँ तो दोस्तों हम लोग अब चल रहे हैं फिर से टाइगर की तलाश में। अपनी दूसरी गाड़ी किधर है? वो यहाँ है, नहीं दिख रही है। वो नहीं आया। अरे कहीं वो टाइगर ना छाप रहा हो। अरे छुप जाओ भाई साहब, हम यहाँ आ गए, अब वो अलग हो जाएगा हमसे, हमारा टाइगर। ये लिए मालूम चल रहा है पूरा। अबे ये क्या है? जिप्सियों का मुझे अकेले घूमने में अच्छा लगता है, जिप्सियों के साथ घूमने में मिट्टी मिलती है बस। हाँ मिट्टी देख रहे ना, अभी तक मैं अकेला घूम रहा था, लेकिन वॉशरूम के लिए इधर आया। ये वाला रास्ता ओपन है। हाँ यहाँ से हमारी सीमा समाप्त हो जाती है, अमानगढ़ ठीक है, नेशनल पार्क लग जाता है।
यूपी सीमा जिला बिजनौर। इस तरफ से हम एग्जिट करते हैं। इधर भी है देखो, इस पेड़ गिरा हुआ ना, ये वाला पेड़ जो गिरा हुआ, आगे लेना इसके सामने रहेंगे वीडियो वो सामने वाले आ रहे हैं ना, देखो अभी ले लेंगे। आपको फुल करो। मार्क भी देखना है नहीं, टाइगर के कहीं लगे हुए मिले तो। वैसे लेफ्ट साइड देखो, वो मिलेगा ये 5 लाइन में। कहीं से दाएं बाएं हो गया नाले में, लग रही है आपको। अभी लगा रहे थे, अभी लगा रहे थे इधर आया नहीं है, तो उधर को बटाया शायद, वहाँ खड़ा होंगे। कैसी लगी आप लोगों को सफारी आज की? एंजॉय है? जोर से बोल दो, आवाज आज थोड़ा सा। तो दोस्तों काफ़ी अच्छा मोमेंट मिला। टाइगर अंदर ग्राउंडिंग भी कर रहा था, लेकिन हाँ एलिफेंट अच्छे मिले। और शानदार सफर था आज का। फॉरवर्ड में आज आ गया। सबसे अच्छी बात ये रही कि हमारे को जो जो पॉइंट दिखाए, सब गाड़ियाँ 50 गाड़ियाँ साथ थी, लेकिन अंतिम गाड़ी हमारी आ रही है। दादा भाई ने एक से एक अच्छा मुझे हटाया, जैसे कि हमने दादा नेक्स्ट किसी को आना है जिम फॉरवर्ड में, कॉन्टेक्ट नंबर दादा भाई का नंबर ले लें। धन्यवाद। बना दो, पीछे वाले को बना दो।
गोल्डन जेकल किधर गया? नहीं ऐसा नहीं करना।